Let us start the class. Students, now today class is about the biomolecules. Part 3. Till time we have seen the monosaccharides, that is the simple sugar. Now let us talk about the two very important chemical, components or properties of the sugars. Before that, we will talk about the sugar can be of two types. Sugar can be of two types. One, it is called as reducing sugar, or it is called as non-reducing sugar. Now, what is this reducing sugar? Reducing sugar have free aldehyde or ketone group. It has free aldehyde or ketone group, and non-reducing sugar do not have a free okay. Fine. So, reducing sugar and the non-reducing sugar. There are two kinds of sugar is there. So, one is reducing sugar. Reducing sugar ka matlab hai, it has free aldehyde or ketone group. Whereas in case of non-reducing sugar, free aldehyde and ketone group is absent. So, we can say no free aldehyde or ketone group. Non-reducing sugar mein koi free aldehyde or ketone group nahi hai. Now, another important difference between the reducing and the non-reducing sugar, that is reducing sugar reduce cupric ion. It reduce cupric ion. Cupric ion kaunsa? Cu double plus. It is cupric ion to cuprous ion. Cuprous ion. Cuprous ion is Cu plus. So it reduces cupric ion to the cuprous ion. That is the very important functionality of the reducing sugar. Whereas, no, sorry, this is number one. And there is number two. In that case, non-reducing sugar, they do not reduce the cupric ion to cuprous ion. Not reduces. Say not reduces. Not reduces cupric ion to cuprous ion. It do not reduces the cupric ion to the cuprous ions. Now, here one point you should know, right? It is not that necessarily you know, but it should know, because this property is the helpful in the practical questions, like this property or this reducing. Okay,
ये इट इज प्रेजेंट इन द देर इज कॉल्ड अ टेस्ट, इट इज कॉल्ड इन बेनेडिक्ट टेस्ट और फेलिन टेस्ट. देर इज अ टेस्ट कॉल्ड बेनेडिक्ट टेस्ट और इट इज कॉल्ड एज फेलिन टेस्ट. Now, what is this test? This test you to detect the reducing sugar. This test are used to detect reducing sugar. So this test is used to detect the reducing sugar. ठीक है, ठीक है. So ये एक चीज है जो आप आपको जानना चाहिए. बट अगर आपको याद नहीं रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये प्रैक्टिकल की क्वेश्चंस है. Now what is the examples of the reducing sugar? Examples of reducing sugar is monosaccharide and oligosaccharide. It is the example is monosaccharide or oligosaccharide. Monosaccharide or oligosaccharide is the example of reduced sugar, whereas non-reducing sugar, we can say the example is disaccharide is the example of non-reducing sugars. Now let us take a deep example. Is disaccharide is sucrose. Disaccharide is sucrose. Monosaccharides, we know this is the maybe glucose, maybe fructose, etc. These are reducing sugars. That means they reduce the cupric ion to cuprous ion, and there is a free aldehyde or ketone group. So this is the first thing. Now on the basis of that, we will remember that. Now the chemical composition of the monosaccharides. Achha, before we going to the chemical composition of the monosaccharides, let us discuss about the physical properties of the monosaccharides. Now we will give you the heading physical property of the monosaccharides. Physical properties of monosaccharide. Physical properties of the monosaccharide. Number one, they are colorless. They are crystalline. Or crystal form is present. Crystalline. Crystalline का मतलब है crystal form is present. उसके बाद crystalline के साथ साथ ये क्या है? Crystalline के साथ साथ ये क्या है? Sweet in the taste. Obviously they are sweet. They are sugar, so they are sweet in the taste. Now they are readily soluble in water. So they readily soluble in water. They readily soluble in water and they forms true solutions. Forms true solutions.
So they completely mix up with the solution or water. ये अलग है कि दी सॉल्यूशन कैन बी कंटेन ओपन चेन मोनोसैकराइड्स और दे कैन बी रिंग फॉर्म ऑफ मोनोसैकराइड्स, वो अलग है. ओके, नाउ दे डू नॉट हाइड्रोलाइज फर्दर, ये तो कहने वाली बात नहीं है, लेकिन याद रख लो दे डू नॉट हाइड्रोलाइज फर्दर. ठीक है स्टूडेंट, दे डू नॉट हाइड्रोलाइज फर्दर. नाउ स्टूडेंट मेरा एक क्वेश्चन यहाँ पर ही है, अच्छा हाइड्रोलाइज अगर नहीं है तो पाइरुविक एसिड तो 3 कार्बन एटम है, जब वो एसिटाइल को में कन्वर्ट एसिटाइल में हो जाता है तो वो 2 कार्बन कंपाउंड हो जाता है, डाइसैकेराइड आप बोल सकते हो बन जाते हैं. ठीक है ना, तो ऐसा तो फिर कॉन्ट्राडिक्शन नहीं हो रहा है, कॉन्ट्राडिक्शन नहीं हो रहा है. यहाँ कह रहा है कि हाइड्रोलाइसिस फर्दर, मोनोसैकेराइड ये 3 कार्बन कन्वर्टेड टू दी डाइसैकेराइड, क्या नाम है एसिटाइल कोए, तो ये कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रहा है. हेलो क्या लगता है आपको, कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है क्या? हाँ हेलो, क्या ये कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है? पाइरुविक एसिड 3 कार्बन कंपाउंड है, यहाँ कह रहा है कि हाइड्रोलाइज फर्दर नहीं होगा, जबकि अगेन ये 2 कार्बन कंपाउंड एसिटाइल कोए फॉर्मेशन हो रहा है, तो क्या ये कॉन्ट्राडिक्ट नहीं हो रहा है? कैसे हो रहा है? मैं आपको पहला ही लेक्चर में बताया था कि पाइरुविक हाँ देखो पाइरुविक एसिड ये 3 कार्बन कंपाउंड है और एसिटाइल कोए ये 2 कार्बन कंपाउंड है. सी इट इज कन्वर्टेड, इट इज कन्वर्टेड, ये हाइड्रोलाइज नहीं हो रहा है, ये कन्वर्ट हो रहा है. 2 कार्बन मतलब डाइसैकेराइड, इट इज कन्वर्टेड टू डाइसैकेराइड बिकॉज इट इज अ रिड्यूसिंग शुगर. पाइरुविक एसिड इज अ रिड्यूसिंग शुगर एंड ये नॉन रिड्यूसिंग शुगर में कन्वर्ट हो रहा है. कन्वर्ट होना हाइड्रोलाइसिस नहीं होता है, डू यू अंडरस्टैंड? कन्वर्ट होना हाइड्रोलाइसिस नहीं होता है, हाइड्रोलाइसिस मतलब ब्रेक डाउन, डू यू अंडरस्टैंड? इस जगह पे क्या हो रहा है, 1 कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जा रहा है, ये इज अ रिएक्शन, इट इज अ केमिकल रिएक्शन जहां पर ही पाइरुविक एसिड इज कन्वर्टेड टू एसिटाइल कोए, क्योंकि पाइरुविक एसिड का स्ट्रक्चर माइटोकॉन्ड्रिया एक्सेप्ट नहीं करेगा. पाइरुविक एसिड का ये ट्रायोस फॉस्फेट का स्ट्रक्चर माइटोकॉन्ड्रिया एक्सेप्ट नहीं करेगा, और ये जो कन्वर्शन है ये कन्वर्शन इन द इनर लेयर ऑफ द माइटोकॉन्ड्रिया, जबकि ये ग्लाइकोलाइसिस ये साइटोप्लाज्म में हो रहा है. स्टूडेंट गौर से चीजों को समझो, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, नहीं होगा. पाइरुविक एसिड कन्वर्शन साइटोप्लाज्म में हो रहा है जहां पर ये फर्दर हाइड्रोलाइज नहीं होता, और पाइरुविक एसिड एंटर इनटू द इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन, आई मीन आउट इनर साइड ऑफ द आउटर मेम्ब्रेन, एक्चुअली इनर साइड ऑफ द आउटर मेम्ब्रेन, वहां पर ही इट इज बीन कन्वर्टेड टू एसिटाइल कोए, जो कि एक डिफरेंट स्ट्रक्चर है. डू यू अंडरस्टैंड? ये एक डिफरेंट स्ट्रक्चर, नॉन रिड्यूसिंग शुगर डाइसैकेराइड मतलब नॉन रिड्यूसिंग शुगर में कन्वर्ट हो रहा है, इसीलिए नो देयर इज नो कॉन्ट्राडिक्शन. द नेक्स्ट इज दैट सो ये इजिली डिफ्यूज कर जाएंगे सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, सो इजिली डिफ्यूज, इट इजिली डिफ्यूज सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन. ठीक है, सो मोनोसैकेराइड इजिली डिफ्यूज सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को डिफ्यूज करेंगे. ठीक है, डू यू अंडरस्टैंड? नाउ ये आइए,
नाउ बेसिक बेसिक यही समझ लो। नाउ कमिंग टू दी इम्पोर्टेंट केमिकल प्रॉपर्टीज, जो मैं कहने वाला था कि इम्पोर्टेंट केमिकल प्रॉपर्टीज क्या है। नाउ इम्पोर्टेंट केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मोनोसैकराइड, इम्पोर्टेंट केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मोनोसैकराइड। सबसे पहले इसका एक प्रॉपर्टी है, इट इज अ रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी। रिड्यूसिंग का मैंने पहले ही एक्सप्लेन कर दिया, रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी। क्या कोई बताएगा रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी क्या है? मैं भी भूल गया। रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? हाँ, रिड्यूसिंग मतलब रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? फटाफट बोलो, फटाफट बोलो, क्या रिड्यूस करता है? हाँ, क्यूप्रिक टू क्यूप्रस में रिड्यूस करेगा, ठीक है, क्यूप्रिक टू क्यूप्रस में रिड्यूस करेगा, सो दैट इज द रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी, ठीक है। एंड द सेकेंड इम्पॉर्टेंट केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द मोनोसैकराइड इज द इट हैज ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। यही जगह पे आज हमें सीखना है, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, इट हैज ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। किसका मतलब क्या है? एल्डिहाइड और केटोन ग्रुप मोनोसैकराइड का ना बाइंड्स विद द अल्कोहलिक ग्रुप ऑफ द अनदर मोनोसैकराइड। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, हम लोग क्या बताएंगे? एल्डिहाइड और केटोन ग्रुप ऑफ वन मोनोसैकराइड, सो इट बाइंडिंग विद द अदर मोनोसैकराइड, मोनोसैकराइड, ठीक है। इट हैज ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड मतलब क्या? मोनोसैकराइड में ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड नहीं होता, लेकिन इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज है ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड फॉर्मेशन करना। ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड मैं इसमें ऐड कर देता हूं और क्लियर हो जाएगा। फॉर्मेशन, फॉर्मेशन कैपेसिटी, ये लाइन अब पूरा हो गया, समझ में आया? मोनोसैकराइड में ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड नहीं होता, लेकिन मोनोसैकराइड में ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड फॉर्मेशन का कैपेसिटी होगा। नहीं, व्हाट इज दिस ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड? इसका मतलब है एक मोनोसैकराइड का एल्डिहाइड और केटोन ग्रुप एडेड विद द अल्कोहलिक ग्रुप ऑफ अनदर मोनोसैकराइड, एड विद अल्कोहलिक ग्रुप ऑफ अनदर मोनो सैकराइड। सो एल्डिहाइड और केटोन ग्रुप ऑफ वन मोनोसैकराइड एडेड विद द एल्डिहाइड ग्रुप ऑफ अनदर मोनोसैकराइड। लेट अस लुक द एग्जाम्पल, लेट अस लुक द एग्जाम्पल। ड्रॉ करेंगे, पहले ड्रॉ करेंगे ये स्ट्रक्चर को, ये स्ट्रक्चर, हाँ स्ट्रक्चर थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, इसको ठीक से ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। ये
और दूसरा ये सो ये यहाँ पर ही ऑक्सीजन, यहाँ पर ही ऑक्सीजन, ये था आपका वन, ये एच ओ एच, यहाँ पर ही भी आपकी एच ओ एच, इसी जगह पे भी आपका एच ओ एच, सिर्फ यहाँ पर ही ओ एच, यहाँ पर ही एच, यही डिफरेंसेस है। और यहाँ पर ही आपका एच ओ एच, इसी जगह पे आपका फिफ्थ कार्बन पे, यहाँ पर ही एक कार्बन और है, इसको कहते हैं सिक्स कार्बन, यहाँ CH2OH। ठीक है, अब इसमें भी सिमिलर, इसमें भी सिमिलर, ये एच ओ एच, बाकी सब सिमिलर है, ओ एच एच, यहाँ पर ही आपकी एच ओ एच, यहाँ आपका एच ओ एच, ये है यहाँ पर ही आपकी CH2OH। ठीक है, ये आपकी स्ट्रक्चर है। नाउ इस स्ट्रक्चर को इज दैट देयर आर टाइप ऑफ ग्लूकोज, लेट अस लुक एट दिस स्ट्रक्चर, इट इज कॉल्ड एज डी ग्लूकोज। ठीक है, डी ग्लूकोज। नाउ लुक एट दिस स्ट्रक्चर, नाउ हेयर देयर विल बी आर रिएक्शन, देयर विल बी आर रिएक्शन इज कॉल्ड कंडेंसेशन। क्या है? कंडेंसेशन। नाउ बाय दिस कंडेंसेशन व्हाट हैपेंस, एक्चुअली वाटर गोज आउट, वाटर गोज आउट। नाउ लुक एट दिस स्ट्रक्चर, दिस इज दी ओ एच और ये यहां से एच। नाउ दिस गोज आउट, सो ये क्या हो गया, H2O गोज आउट। नाउ व्हाट विल हैपन देन, देन देयर विल बी लेफ्ट ऑफ दी ओ, राइट ओ, सो दिस बॉन्ड विल बी मेड अप ऑफ ओ एंड ओ। नाउ देयर विल बी ए बॉन्ड फॉर्मेशन इज देयर। ठीक है, बॉन्ड फॉर्मेशन इज देयर। अब हम लोग इसको एक देखेंगे, गौर से चीजों को देखना। दिस हियर दी पॉइंट इज, दिस पॉइंट इज कॉल्ड एज अल्फा, ये अल्फा, अल्फा पॉइंट है। ठीक है, अल्फा, समझ में आया, ये अल्फा है। और यहाँ का जो ये है इसको कहते हैं बीटा। ठीक है, ये बीटा है। नाउ हियर यू विल सी दिस इज दी फोर्थ कार्बन, सो दी बॉन्ड इज कॉल्ड एज अल्फा 1,4 लिंकेज। क्या कहते हैं? अल्फा 1,4 लिंकेज। होप यू कैन अंडरस्टैंड, ये एक वन कार्बन एटम और फोर कार्बन एटम की, दोनों की लिंकेज बनते हैं विद द हेल्प ऑफ ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन की बाइंडिंग होते हैं, क्योंकि कॉन्डेंसेशन में ये तो निकल जाते हैं ओ एच और इसका एच, ये दोनों एच टू ओ होके निकल जाते हैं, तो बचा क्या, ऑक्सीजन। नाउ दिस ऑक्सीजन विल बाइंड विद दीज कार्बन, एच का, ये एच पार्ट के साथ इसका बाइंडिंग होगा। सो नाउ हेयर एच तो रहेंगे, यहाँ एच रहेंगे, सो इट विल लुक लाइक दिस वे, यहाँ एच रहेंगे, यहाँ एच रहेंगे और यहाँ पर ही ऑक्सीजन। नाउ दिस इज कॉल्ड एज अल्फा 1,4 लिंकेज एंड दिस लिंकेज इज नोन एज ग्लाइको साइडिक बॉन्ड। इसको क्या कहेंगे? ग्लाइको साइडिक बॉन्ड कहेंगे। नाउ आप समझ रहे होंगे, डू यू अंडरस्टैंड? सो ये आपकी मोनोसैकेराइड की एक इंपॉर्टेंट केमिकल कैरेक्टर्स है, केमिकल प्रॉपर्टीज है मोनोसैकेराइड का, टू हैविंग दी एबल टू फॉर्म दी ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड बार बार है, इस टाइप का बॉन्ड हमें पर आएंगे। अच्छा, डी ग्लूकोज से ये सब आया है, ये बाद में एक बार हम
इसको रफली आपको समझा देंगे व्हाट इज दिस डी ग्लूकोज एन अदर। ठीक है, अभी हम लोग सिंपल सिंपल समझते हैं चीजों को। डू यू अंडरस्टैंड? एंड बाय दिस फॉर्मिंग दो डी ग्लूकोज, दो डी ग्लूकोज विल फॉर्म द दो डी ग्लूकोज दो डी ग्लूकोज मिलके क्या फॉर्मेशन कर रहे हैं? दो डी ग्लूकोज मिलके फॉर्म कर रहे हैं माल्टोज शुगर। सो वी विल राइट दैट टू डी ग्लूकोज combines and forms maltose sugar. दो डी ग्लूकोज कंबाइन होके फॉर्म कर रहे हैं माल्टोज शुगर को। क्लियर? अभी फंक्शंस ऑफ दी ये फंक्शंस, वो तो फिजिकल प्रॉपर्टीज था, अब हम लोग बताएंगे व्हाट इज द फंक्शन ऑफ द मोनोसैकेराइड। फंक्शंस ऑफ मोनोसैकेराइड, ठीक है, मोनोसैकेराइड का फंक्शन, पहला फंक्शन है इट इज द सोर्स ऑफ एनर्जी, सोर्स ऑफ एनर्जी। नंबर टू, इट इज द बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ द बॉडी, बिल्डिंग ब्लॉक, ठीक है, बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ अ बॉडी। नंबर थ्री कॉम्पोनेंट ऑफ द मैक्रोमोलिक्यूल्स, इट इज द ये सब ऐड होके बनते हैं मैक्रोमोलिक्यूल, सो इट इज द कॉम्पोनेंट ऑफ मैक्रोमोलिक्यूल। हम जानते हैं मैक्रोमोलिक्यूल कंपाउंड होता है, मैक्रोमोलिक्यूल कॉम्पोनेंट ऑफ द मैक्रोमोलिक्यूल, ठीक है, और फॉर्मेशन ऑफ अदर कंपाउंड्स, ये तो हो ही रहा है कंटिन्यूअसली एडिंग होके, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड से एडिंग होते होते एक कोई अलग स्ट्रक्चर ये बना रहा है। सो दिस इज द 1, 2, 3 बेसिक स्ट्रक्चर और बेसिक फंक्शंस ऑफ द मोनोसैकेराइड। क्लियर? अब हम लोग चलते हैं ओलिगोसैकेराइड की तरफ। नाउ वी विल मूव टू द ओलिगोसैकेराइड। ऑलिगोसैकेराइड सबसे पहले ये देखेंगे कि ऑलिगोसैकेराइड कैसे बनते हैं। इट इज फॉर्म्ड बाय addition of two or more monosaccharides, two or more monosaccharides, ठीक है, बीच बीच में ये हैंग करते हैं, बहुत ज्यादा हैंग करते हैं, इसको बंद कर देते हैं। मोर
सॉरी थोड़ा बंद हो गया इसको। ऑलिगोसैकराइड इज फॉर्म्ड बाय टू और मोर मोनोसैकराइड। By addition of two or more monosaccharides, ठीक है, it is formed by the addition of two or more monosaccharides through glycosidic bond. ओ अच्छा अच्छा स्क्रीन नॉट विजिबल, ठीक है स्क्रीन को विजिबल बनाते हैं। वेट अब होपफुली अब विजिबल है, विजिबल है हाँ। सो थ्रू ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, सो दिस इज द फर्स्ट थिंग दैट वी मस्ट नो। इसका हाइड्रोलाइसिस होगा, ओवन ऑन हाइड्रोलाइसिस, इसका तो हाइड्रोलाइसिस होगा क्योंकि ये दो टाइप दो या ज्यादा मोनोसैकेराइड से बनते हैं। सो ऑन हाइड्रोलाइसिस ये क्या फॉर्म करेंगे, क्या फॉर्म करेंगे और कहां पर ही हाइड्रोलाइस होगा वो देखेंगे। हाइड्रोलाइसिस डिसोसिएट्स इनटू मोनोसैकेराइड, ऑन हाइड्रोलाइसिस इट produces monosaccharide. अच्छा मीडियम क्या होगा, ये जहां पर ही हाइड्रोलाइसिस होगा मीडियम होगा अल्कलाइन, मीडियम होगा अल्कलाइन। इसीलिए जो चावल हम खाते हैं वो हमारा स्टोमक में डाइजेस्ट नहीं होता, ये दो जगह डाइजेस्ट होते हैं, एक तो सलाइवा में माउथ की सलाइवा में या तो इंटेस्टाइन में पैंक्रियाटिक एमाइलेज में डाइजेस्ट होते हैं क्योंकि इसकी अल्कलाइन मीडियम चाहिए हाइड्रोलाइसिस होने के लिए। क्लियर है, क्लियर है। सो नाउ द नंबर ऑफ मोनोसैकेराइड यूनिट के हिसाब से ये मोनोसैकेराइड डाइसैकेराइड ट्राइसैकेराइड एक्सेट्रा एक्सेट्रा बहुत कुछ हो सकते हैं, लेकिन हम जानते हैं कि डाइसैकेराइड इज अ नॉन रिड्यूसिंग शुगर, इट्स अ नॉन रिड्यूसिंग शुगर। सो इसी पॉइंट पे हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंक्लूजन में आएंगे कि डाइसैकराइड इज मोस्ट कॉमन इन ओलिगोसैकराइड, यानी कि डाइसैकराइड इज द मोस्ट कॉमन ओलिगोसैकराइड, ओलिगोसैकराइड कहां पर ही मिलते हैं, इन सेल, ऑब्वियसली हम सेल की बात आगे करेंगे। सो डाइसैकेराइड इज द मोस्ट लिखना जरूरी है, इज द मोस्ट कॉमन ऑलिगोसैकेराइड इन द सेल। सो डाई का मतलब है दो मोनोसैकेराइड से बना है, जैसे हम लोग एक डाइसैकेराइड की एग्जांपल लेते हैं, एक डाइसैकेराइड का एग्जांपल है जैसे सुक्रोज, पहले भी मैंने आपको कहा सुक्रोज, अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दिखाया माल्टोज, माल्टोज एंड लैक्टोज। नाउ इन दोनों में इनमें एक डिफरेंसेस है, सुक्रोज एंड माल्टोज इज अवेलेबल जनरली इन प्लांट, नेचुरल अवेलेबिलिटी, ओके
नेचुरल अवेलेबिलिटी इन प्लांट एंड नेचुरली अवेलेबल डाइसैकेराइड इन एनिमल्स इज द लैक्टोज, जबकि यस माल्टोज इज ऑल्सो बीन कन्वर्टेड इन द ह्यूमन बॉडी एंड बाय द एंजाइम माल्टेज, ठीक है, माल्टेज वो एंजाइम भी है, सो वो अलग बात है, लेकिन नेचुरल अवेलेबिलिटी एज अ डाइसैकेराइड इज सुक्रोज एंड माल्टोज इन द प्लांट and naturally lactose in the animals, ठीक है, so disaccharide है. Now इसमें the empirical formula क्या है, empirical formula, so they can be, this is the empirical formula of the oligosaccharide, so oligosaccharide की एम्पिरिकल फॉर्मूला है C12. अब गौर से ख्याल करना, इसी जगह में बहुत इंपॉर्टेंट चीज आने वाला है, C12, उसके बाद H22 और O11. इसका मतलब है ऑलिगोसैकेराइड से जैसे हम लोग फॉर्मूला की तरफ बढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि CN है H 2N माइनस 2, ठीक है, माइनस 2 एंड O में क्या है N माइनस 1, इस टाइप की आपकी फॉर्मूला का आ जाएंगे CN H 2N माइनस 2 और इसमें ON माइनस 1, दिस इज द एम्पिरिकल फॉर्मूला. सो डू यू अंडरस्टैंड, हेलो, ओके, नाउ थोड़ा सा डाइसैकेराइड के बारे में, डाइसैकेराइड में सुक्रोज के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं. सुक्रोज सुक्रोज के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे, सुक्रोज, सी सुक्रोज को केन शुगर भी कहा जाता है, सुक्रोज और केन शुगर के कहा जाता है, इट इज प्लांट में सबसे ज्यादा अबंडेंस है, सो इट इज अबंडेंस इन प्लांट, सबसे ज्यादा प्लांट में ही पाए जाते हैं, ठीक है, डिफरेंट. नाउ इट सुक्रोज इज द स्टोरेज प्रोडक्ट ऑफ द फोटोसिंथेसिस, इट इज द स्टोरेज शुगर ऑफ फोटोसिंथेसिस. सो फोटोसिंथेसिस में जो भी प्रोड्यूस होते हैं स्टोरेज होते हैं एज अ सुक्रोज और डाइसैकेराइड बिकॉज इट इज नॉन रिड्यूसिंग. नाउ प्लांट देन ट्रांसपोर्ट द कार्बोहाइड्रेट फ्रॉम लीफ टू द अदर ऑर्गन इन द फॉर्म ऑफ सुक्रोज, ठीक है, सो प्लांट देन ट्रांसपोर्ट इट इन द फॉर्म ऑफ द सुक्रोज, ओके, and sucrose then hydrolysis to the as a glucose, as glucose or fructose, ठीक है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ठीक है, इसके हाइड्रोलाइसिस होते हैं. नाउ नेक्स्ट इज कम टू द माल्टोज, डू यू अंडरस्टैंड, माल्टोज,
मैल्टोज क्या है? मैल्टोज इज ऑल्सो, इट इज अ टाइप ऑफ शुगर। सो इसमें दो ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स होते हैं। इट इज नॉट नेचुरली ऑकरिंग। ठीक है, इट इज नॉट नेचुरली ऑकरिंग, प्रोड्यूस्ड इन द प्लांट। ये ठीक है, इट इज प्रोड्यूस्ड इन द प्लांट बट नॉट नेचुरली ऑकरिंग शुगर। ठीक है, ये फॉर्म करते हैं बाय द कंडेंसेशन ऑफ टू ग्लूकोज। अभी हमने देखा, इट इज फॉर्म्ड बाय कंडेंसेशन ऑफ टू ग्लूकोज मॉलिक्यूल। दो ग्लूकोज मॉलिक्यूल कंडेंसेस होके माल्टोज बनाते हैं। नाउ माइंड द हेयर, बहुत गौर से समझना। सुक्रोज इज अ नॉन रिड्यूसिंग शुगर, इट इज नॉन रिड्यूसिंग शुगर। डू यू अंडरस्टैंड? इट इज नॉन रिड्यूसिंग, लेकिन माल्टोज इज अ रिड्यूसिंग, दो इट इज अ डाइसैकराइड। तो देखो कॉन्सेप्ट कैसे चेंज हो गया। दो इट इज अ डाइसैकराइड, इट इज अ रिड्यूसिंग शुगर विच इज फॉर्म्ड बाई दी कॉन्डेंसेशन ऑफ दी टू ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स एंड हैविंग दी ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। नाउ वेयर इट इज फाउंड? इट इज फाउंड इन द स्टार्ची सीड्स एंड मॉल्ट। इट इज फाउंड इन स्टार्ची सीड, जिस सीड में ज्यादा स्टार्च होते हैं, स्टार्ची सीड एंड मॉल्ट। मॉल्ट किस में मिलता है, कोई बता पाएगा? एंड मॉल्ट, मॉल्ट किस में मिलता है? मॉल्ट मिलता है गेहूं में, व्हीट। मॉल्ट इज कॉल्ड एज व्हीट, व्हीट की कहते हैं मॉल्ट। डू यू अंडरस्टैंड? जनरली इस व्हीट को ही कहते हैं मॉल्ट। सो माल्टोज मतलब ये व्हीट का ही शुगर फॉर्म है। डू यू अंडरस्टैंड? नाउ माल्ट शुगर, नाउ ये माल्ट शुगर हाइड्रोलाइसिस होगा, फिर जो ग्लूकोज बनेंगे। ठीक है, ये है इसकी बात। देन नेक्स्ट कम टू दी लैक्टोज, द नेक्स्ट कम वी विल टू लैक्टोज। लैक्टोज में क्या होता है? लैक्टोज इज अ मिल्क शुगर। इसको क्या कहते हैं? मिल्क शुगर। ये भी टाइप ऑफ डाइसैकेराइड्स ही है। नाउ एंड इट इज द ओनली कार्बोहाइड्रेट फॉर दी सकलिंग, दैट इज ओनली कार्बोहाइड्रेट फॉर, इसको सकलिंग नाम दिया है क्योंकि ये टाइप की ऑर्गेनिज्म सॉरी दे आर बेबी ऑर्गेनिज्म, दे ओनली हैव दी कार्बोहाइड्रेट बाई दी सकिंग दीज मिल्क शुगर, सो दे आर कॉल्ड एज सकलिंग। ठीक है, नाउ दिस इज फॉर्म। नाउ लैक्टोज, जैसे माल्टोज में क्या था? माल्टोज में था डी ग्लूकोज प्लस डी ग्लूकोज, ये फॉर्म में माल्टोज बना था, ये फॉर्म में माल्टोज बना था ग्लाइकोसाइडिक लिंक से। नाउ इट इज फॉर्म्ड एक डी ग्लूकोज
और दूसरा है डी गैलेक्टोज। सो इन दोनों का फॉर्म से ये बनते हैं लैक्टोज शुगर। नाउ माइंड इट, इट इज ऑल्सो रिड्यूसिंग शुगर, दिस इज अ रिड्यूसिंग शुगर। समझ में आया? सो डाइसैकेराइड में हमने क्या देखा, तीन एग्जाम्पल में एक एग्जाम्पल है नॉन रिड्यूसिंग शुगर, बाकी दोनों है रिड्यूसिंग शुगर। ठीक है। लैक्टोज नेवर फाउंड इन द प्लांट बिकॉज इट इज द सोर्स ऑफ द मिल्क, आई मीन द मेन कॉम्पोनेंट ऑफ द मिल्क। ठीक है, ये हो गया। समझ में आया? हेलो हेलो हेलो, समझ में आया? नाउ द प्रॉपर्टीज ऑफ द डाइसैकेराइड, प्रॉपर्टीज ऑफ डाइसैकेराइड। आसान है, प्रॉपर्टीज आर दे आर स्वीट। ठीक है, ये स्वीट है। ठीक है, मोनोसैकेराइड की तरह ही। ठीक है, और डिफ्यूशन इज स्लो, या दे डिफ्यूज वेरी स्लोली, डिफ्यूज स्लोली, स्लोली डिफ्यूज होते हैं। ओके, एंड सम ऑफ देम आर रिड्यूसिंग, सम ऑफ देम आर नॉन रिड्यूसिंग। सो सम ऑफ इट इज रिड्यूसिंग एंड सम ऑफ इट इज नॉन रिड्यूसिंग। सम ऑफ इट इज रिड्यूसिंग एंड सम ऑफ इट आर इज नॉन रिड्यूसिंग। नाउ आज की क्लास हम लोग एंड करेंगे एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट से, उस कॉन्सेप्ट का नाम है स्वीटनिंग इंडेक्स। इसका नाम है स्वीटनिंग इंडेक्स। नाउ व्हाट इज दिस स्वीटनिंग इंडेक्स? स्वीटनिंग इंडेक्स इट इज अ इंडेक्स फॉर हाउ मच अ सब्सटेंस इज स्वीट। वो इंडेक्स, वो मेजर करने का जो तरीका है, प्रोसेस है, उसको कहते हैं स्वीटनिंग इंडेक्स। नाउ स्वीटनिंग इंडेक्स ऑफ सुक्रोज, सुक्रोज स्वीटनिंग इंडेक्स ऑफ सुक्रोज इज 100, यानी कि पूरा मीठा, पूरा मीठा। माल्टोज के कंडीशन में, माल्टोज माल्टोज के कंडीशन में यानी कि माल्ट शुगर 32, एंड लैक्टोज के कंडीशन में लैक्टोज शुगर का स्वीटनिंग इंडेक्स है 16, 16। फ्रक्टोज, फ्रक्टोज का स्वीटनिंग इंडेक्स है 170। ठीक है, अच्छा, किसी किसी में तो चाय में या इसमें स्वीटनर खाते हैं, स्वीटनर सैकरिन है ना, खाते हैं ना, एक दो टैबलेट देते हैं ना चाय में, जिस घर में भी बहुत बोल से खाता, हाँ, तो उसको कहते हैं सैकरिन। ठीक है, सैकरिन, सैकरिन का स्वीटनिंग इंडेक्स है 40,000 to 2 lakh।
ठीक है। जब ये 2 लाख का स्वीटनिंग है सैकरिन का, तो ये बेसिकली इट्स अ टाइप ऑफ प्रोटीन हो जाते हैं, इट्स अ टाइप ऑफ प्रोटीन। बट आप इतना नहीं जानो तो 40,000 से 2 लाख हो सकते हैं इसकी स्वीटनिंग, मतलब बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा है। लेकिन ये शुगर नहीं है। अगर नॉर्मल शुगर की बात करें तो अगर कोई कहता है कि भाई मैं तो चावल वगैरह नहीं खाता हूँ, सिर्फ मैं कुछ फल खाता हूँ क्योंकि मैं डायबिटीज का पेशेंट हूँ, भैया डायबिटीज की पेशेंट है तो फल खाते हो, फ्रक्टोज में तो 170 है स्वीटनिंग इंडेक्स, उससे अच्छा तो बिना चीनी का आप दूध पियो, उसमें आपकी 16 इंडेक्स है। डू यू अंडरस्टैंड? तो कॉन्सेप्ट में गलत नहीं होना चाहिए। अगर कोई मीठा खाना पसंद करते हो तो ज्यादा से ज्यादा फ्रुक्टोज खाओ, यानी कि फल खाओ, आम खाओ और बहुत सारे फल है वो सब खाओ, उसमें आपकी फ्रक्टोज ज्यादा होते हैं, वो सुक्रोज से भी ज्यादा होते हैं। लेकिन आजकल तो सुक्रोज ये बिकम्स अ फॉस्फोरस रहते बहुत ज्यादा, तो वो तो जहर लीला बन गया। एनीवेज, सो आज का क्लास यहीं पर ही कंप्लीट करते हैं। थैंक यू स्टूडेंट।